हेलो दोस्तों, आज हमारे पास एक ओनिडा की वॉशिंग मशीन है जिसमें प्रॉब्लम है। ये चल तो रही है लेकिन पल्सेटर नहीं घूम रहा और आवाज़ आ रही कर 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 की आवाज़ आ रही है। तो देखिए इसमें हम आपको बताते हैं। ये पीछे की साइड मोटर तो चल रही है, गियर बक्सा भी चल रहा है, लेकिन वो अंदर गियर बक्सा नहीं चल रहा है क्योंकि ये इस गियर बक्सा खराब हो गया इसमें पानी जाने से। तो हम इसमें दूसरा गियर बक्सा लगाएंगे और फिर आपको बताएंगे। तो दोस्तों, हमने वॉशिंग मशीन को ओपन कर लिया और हम इसका गियर बक्से को ओपन करें और गियर बक्सों को निकाल कर इसमें हम नया गियर बक्सा लगाएंगे। और अभी आपको बताते हैं नए गियर बक्सों को कैसे लगाएंगे। इसके अंदर ये 4 मिनट आते हैं, उसको खोल लेंगे और इसको हम निकाल लेंगे। फिर जो नए वाला गियर बक्सा है हम उसको ऐड कर देंगे, नए वाला गियर बक्सा लगा देंगे और फिर हम आपको इसको चला के बताते हैं कि गियर बक्सा नए डालने के बाद ये देखिए इसमें कैसा चल रहा है। ये देखिए हमने इसके अंदर नया गियर बक्सा डाल दिया है और ये एकदम परफेक्टली वर्किंग कर रही है। ये देखिए दोनों तरफ घूम रही है, लोड भी ले रही है अच्छी तरह। ऐसी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारे पेज को, हमारे चैनल को फॉलो कर लें, सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, कमेंट